दोस्तों हम में से आपने सभी ने तो डरावनी जंगल या कहानियाँ तो कई सुनी होंगी और बहुत सारे फिल्मों में भी डरावने दृश्य को देखे होंगे। लेकिन क्या आप लोग जानते हैं कि पूरी दुनिया में सबसे डरावना जंगल कहाँ का है? तो मैं बताता हूँ दोस्तों। दरअसल यूरोपियन कंट्री जो है दोस्तों, यूरोपियन देश है, वो है एक रोमानिया। और रोमानिया के जो जंगल है हवाई बासियू जंगल है। जी हाँ दोस्तों, हवाई बासियू जो कि रोमानिया में एक जंगल है, ये पूरे दुनिया में सबसे डरावना जंगल है। और यहाँ के निवासी का कहना है कि रात में इस जंगल से डरावने रोने की आवाज़ें आती रहती है और इस कारण से काफ़ी डरावना होता है। और दोस्तों मैं बता दूं कि बॉलीवुड की मूवी जो है राज 4 की शूटिंग यहाँ होने वाली थी, लेकिन रोमानिया की सरकार ने इसके डरावनेपन की वजह से अलाउ नहीं किया कि यहाँ आप शूटिंग नहीं कर सकते हैं। तो ये वीडियो जानकारी दोस्तों आप लोगों को जानकर कैसा लगा? तो हमारे फैक्ट पट्टी चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन का ऑल बटन दबा लेंगे ताकि वीडियो की सभी नोटिफिकेशन मिलती रहे। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।